ولو انهم ظلموا انفسهم جاءوك واستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما صدق الله العظيم. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ منافقین پر جو سب سے زیادہ بھاری تین چیزیں تھیں ان میں سے سب سے پہلی, اور عام طور پر اس کا صحیح اندازہ لوگوں کو نہیں ہے, وہ ہے اطاعت رسول. اللہ کی اطاعت وہ ایک کتاب کی اطاعت ہے. اللہ خود کوئی مشخص شخصیت کی حیثیت سے ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, بالغیب ہے. ہمارے لیے رسول کی اطاعت بھی اس وقت اسی درجے میں ہے. رسول شخصاً ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, یہ انسٹیٹیوشن ہے, اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت. لیکن یہ جان لیجئے کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے حضور صرف ایک انسٹیٹیوشن نہیں تھے, ایک شخص بھی تھے, اور وہاں کے لوگوں کے رشتے بھی تھے حضور کے ساتھ. کوئی حضور کا خسر ہے, خسر باپ کی جگہ ہوتا ہے, کوئی حضور کا داماد ہے, کوئی حضور کی بیوی ہے, رشتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے یہ بھی بڑا مشکل ہوتا تھا کہ وہ فرق کر سکیں کہ کس وقت ہمارا کیا معاملہ محمد الرسول اللہ کے ساتھ بحیثیت رسول ہو, اور کس وقت ایک شوہر کی حیثیت سے, یا ایک داماد کی حیثیت سے, یا ایک بھتیجے کی حیثیت سے. حضرت حمزہ کے جو بھتیجے ہیں, تو یہ تو معاملہ تھا مومنین صادقین کا. لیکن منافقین کا اس سے بڑھ کر معاملہ یہ تھا کہ ایک انسان کی اطاعت ہم کیوں کریں. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو فتنہ انکار سنت اور انکار حدیث کی اصل جڑ اور بنیاد ہے. ابا کرتی ہے طبیعت, جیسے کہ ان عورت کی طبیعت ابا کرتی ہے کہ شوہر کی تابع داری کیوں کرے. آخر وہ بھی مکمل ہیومن بینگ ہے, مکمل انسان ہے, اس کے احساسات ہیں. تو آسان کام نہیں ہے کہ اس کو ریکنسائل کر سکیں. اسی طرح انسان انسان کی اطاعت کرے, یہ بھی در حقیقت اس کو تسلیم کرنا, ذہناً ریکنسائل کرنا آسان نہیں. اور یہ چیز ظاہر بات ہے کہ جن کے دل میں یقین کھب جاتا تھا ان کے لیے آسان ہو جاتی تھی, جن کے دلوں میں یقین کی کمی تھی وہ پھر قدم قدم پر نوکنگ کرتی تھی ان کی گاڑی, چل نہیں پاتے تھے. اب فرمایا وَلَوْ نَا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ, اگر ہم نے ان پر یہ فرض کر دیا ہوتا, اَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, کہ قتل کرو اپنے آپ کو, اَوِ اخْرُجُوا مِن دِیَارِكُمْ, یا نکلو اپنے گھروں سے, مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ, نہ کرتے یہ کام ان میں سے مگر سوائے چند کے. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ, اور اگر وہ کرتے جس چیز کی کہ ان کو نصیحت کی جا رہی ہے, لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ, یہی ان کے لیے بہتر ہوتا, وَأَشَدَّ تَثْبِیتًا, اور ان کی ثبات ایمان اور ثبات قلب اسی کے اندر ہوتی ہے. وَإِذًا لَّآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا, اور اس صورت میں ہم انہیں اپنے پاس سے بہت بڑا اجر دیتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا, اور انہیں ہدایت فرما دیتے سیدھی راہ کی طرف. اس میں اکثر حضرات نے تو اس کو جو الفاظ ہیں ظاہری انہی پر محمول کیا ہے, اور اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ ہمارا خالق ہے, اگر اللہ حکم دے کہ اپنے آپ کو قتل کرو, خودکشی کرو, تو ہمیں کرنی ہوگی. اگر اللہ ہمیں حکم دے اپنے گھروں سے نکل جاؤ, تو نکلنا ہوگا. تو اس میں ایک اشارہ یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے جو تاریخ بنی اسرائیل میں ہم دیکھ آئے ہیں, وہاں یہ تھا کہ جن لوگوں نے بچڑے کی پرستش کی تھی, ان کو جو مرتد ہونے کی سزا دی گئی تھی, اس کے لیے الفاظ یہی آئے تھے, ان اقتلوا انفسکم, قتل کرو اپنے آپ کو. مراد یہ ہے کہ تم اپنے اپنے قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کرو جنہوں نے اس گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہے. تو شاید چونکہ منافقین کا معاملہ چل رہا ہے, اور منافقین کے ساتھ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا تھا کہ ان کے خاندان والے, رشتہ دار, ان کے گھرانے والے ان کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے حمایت کے اندر. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ ان کی حمایت کرو, ہونا تو چاہیے اس کے بالکل برعکس. اور وہ یہ کہ تم اپنے اندر سے خود دیکھو کون ہیں کہ جو منافق ہیں, کہ جو اصل میں آستین کے سانپ ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم نہیں دیا ہے, اگر اللہ تعالیٰ یہ حکم بھی دے سکتا تھا کہ ہر قبیلہ, ہر گھرانہ اپنے ہاں کے منافقین کو خود قتل کرے,
یہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اس ایمان کی غیرت کے اندر، غیرت ایمانی کے اندر قتل کیا، اور اس پر انہیں غصہ آیا، اس لیے کہ بہرحال وہ ان کے اپنے خاندان کے لوگ تو نہیں تھے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ حکم دیتا تو یہ بھی تمہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ کہ اللہ کے علم میں ہے کہ تم میں سے بہت کم لوگ ہوتے کہ جو اس حکم کی تعمیل کر سکتے، اور اگر کل گزرتے ما یوعظون بہ لکان خیرا لہم واشد تثبیتا واذا لآتیناہم من لدنا اجرا عظیما ولہدیناہم صراطا مستقیما۔ اب اس کے بعد یہ اطاعت رسول کے موضوع پر جو عظیم ترین آیت ہے قرآن کی وہ آ رہی ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہیں معیت حاصل ہوگی ان کی جن پر اللہ کا انعام ہوا، اور وہ کون ہیں؟ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، یعنی انبیاء کرام اور صدیقین اعظام اور شہداء کرام اور صالحین، وحسن اولئک رفیقا، اور یہ لوگ تو بہت ہی اچھے ہیں رفاقت کے لیے، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کا پھر شمار ان لوگوں کے زمرے میں ہوگا۔ وہ جو سورہ فاتحہ کے ضمن میں ہم نے دیکھا تھا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، وہ کون لوگ ہیں؟ انعمت علیہم، اس کی تفسیر ہے یہ، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ ایک بیس لائن ہے، صالح مسلمان، نیک نیت مسلمان، دل میں خلوص کے ساتھ ایمان ہے، صالح ہے، حکم پر عمل کر رہا ہے، محرمات سے بچا ہوا ہے۔ اب اوپر اٹھے گا تو ایک اونچا درجہ ہے شہداء کا، اس سے بھی اونچا درجہ ہے صدیقین کا، اس سے بھی اونچا درجہ ہے انبیاء کا۔ اب انبیاء کا درجہ تو رک جائے گا، اس لیے کہ وہ تو ایک وہمی چیز ہے، قسمی چیز نہیں تھی، لیکن یہ دو درجے تو ابھی موجود ہیں کہ انسان اپنی ہمت سے جتنی محنت کرے، جتنی کوشش کرے، وہ شہادت اور صدیقیت کے مراتب تک فائز ہو سکتا ہے۔ یہ مضمون پوری وضاحت کے ساتھ آئے گا سورہ حدید میں انشاءاللہ۔ ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے جن لوگوں کو آخرت میں ان کی معیت حاصل ہو جائے، بتوفنا مع الابرار، اے اللہ ہمیں موت دی جو اپنے ابرار بندوں کے ساتھ، تو واقعہ یہ ہے ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما، یہ تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے اور اللہ کافی ہے ہر شے کے جاننے کے لیے، یعنی کون کس استعداد کا حامل ہے، کون کس قدر و منزلت کا حامل ہے، اللہ خوب جانتا ہے۔ اب آ رہی دوسری چیز، قتال فی سبیل اللہ، جو بڑا سخت امتحان تھا مادی اعتبار سے۔ اطاعت رسول جو ہے وہ زیادہ تر ایک نفسیاتی ایک مرحلہ تھا، نفسیاتی الجھن تھی، لیکن یہ تو ظاہر بات ہے کہ خالص محسوس شے، مادی شے، جان کا خطرہ، مال کا خطرہ۔ یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اے اہل ایمان اپنے تحفظ کا سامان لے لیا، اپنے ہتھیار لے لیا کرو، فنفروا سباتن او انفروا جمیعا، اس کے بعد خواہ تم ٹکڑیوں کی شکل میں نکلو اور خواہ فوج کی شکل میں، یعنی دو طرح کے معاملات ہوتے تھے۔ کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے آپ گروپ بھیجتے تھے، جیسے کہ غزوہ بدر سے پہلے 8، کبھی یہ کہ پوری فوج لے کر جیسے غزوہ بدر میں آپ گئے، غزوہ احد میں آئے، تو ان میں سے جو شکل بھی ہو نکلو اللہ کی راہ میں۔ وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ، تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو دیر لگا دیتے ہیں، تاخیر کرتے ہیں، حکم ہو گیا ہے نکلنا ہے، فلاں وقت ہے، کوچ ہوگا، اب وہ اس میں ڈھیل برت رہے ہیں، ابھی تیاری ہو رہی ہے، اور پھر بہانہ بنا دیں گے کہ بس ہم تیاری کر ہی رہے تھے، اب نکلنے ہی والے تھے، اور وہ منتظر رہتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ہو چکے، تو اس وقت پھر ہم کہیں گے کہ ہم تو نکلنے والے تھے کہ یہ فیصلہ ہمیں پہنچ گیا کہ جنگ کا تو فیصلہ ہی ہو گیا۔ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ، پھر اگر تمہیں کوئی مصیبت پیش آ جائے، اب بھارت مسلمانوں کو جنگ میں نکلے ہیں تو کوئی تکلیف پیش آ جائے، کوئی نقصان ہو، کوئی وقتی طور پر ہزیمت ہو جائے، قالا تو وہ کہے گا، قد انعم اللہ علی اسلمکم معہم شہیدا، میں تو اللہ نے بڑا انعام کیا، بڑا کرم کیا، جو میں نہیں گیا، میں رہ گیا، میری فلاں جو ضرورت تھی وہ میرے لیے رحمت بن گئی، وہ میرا جو اونٹ گم ہوا ہوا تھا اس وقت کہیں وہ اگر میرے پاس موجود ہوتا تو میں بھی وہاں پر خراب ہوتا، یہ تو مجھ پر تو اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے کہ میں اس جنگ میں، اس مارکے میں جانے سے بچ گیا۔ وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ،
और अगर तुम्हें कोई फजल पहुंच जाए अल्लाह की तरफ से, फतह हो जाए और तुम यानी कामरानी के साथ वापस आओ और तुम माल गनीमत लेकर आओ, मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से फजल मिल जाए, लयकुलन्ना, उस वक्त फिर वो हसरत के साथ कहेगा का अल्लम तकुन बैनकुम व बैनहु मवद्दतुन, बिल्कुल ऐसे जैसे तुम्हारे और उसके दरमियान कोई दोस्ती और मरुवत और मवद्दत है ही नहीं। या लैतनी कुंतु माहुम फाफूज़ फौज़न अज़ीमा, हाय काश कि मैं भी उनके साथ गया होता तो ये बड़ी कामयाबी मुझे भी हासिल हो जाती। ये उनका किरदार है जिसका कि नक्शा खींच दिया गया। फलयुकातिल फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना यशरून अल-हयातद दुनिया बिल आखिरा, बस जो लोग दुनिया की जिंदगी को आखिरत के एवज फरोख्त करने के लिए तैयार हैं उन्हें लाजमन क़िताल करना चाहिए अल्लाह की राह। फल युकातिल फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना यशरून अल-हयात अद-दुनिया बिल आखिरा, जिन्होंने तो यह तय कर लिया है कि हमने आखिरत कबूल की, दुनिया हम देते हैं, अब उनके लिए तो फिर कोई इस बहस की चाहत नहीं होनी चाहिए। अगर उन्होंने वाकई ये सौदा अल्लाह से किया है तो फिर यह कि उन्हें तो अल्लाह की राह में जंग के लिए निकलना चाहिए। वमन युकातिल फी सबीलिल्लाह, और जो कोई भी अल्लाह की राह में क़िताल करेगा, फयुक्तल और यग़लिब, अब दो ही इम्कानात हैं, वो कत्ल हो जाए या गालिब हो जाए, फतेहमंद होकर वापस आए या वहीं शहीद हो जाए, फसौफ़ होती है अजर अज़ीमा, दोनों हालतों में हम उन्हें बहुत बड़ा अजर अता फरमाएंगे। वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, अब ये खास तौर पर जो खास क़िताल के लिए तरगीब दिलाई जा रही है वो ऐसे लोगों के लिए कि जो मुख्तलिफ इलाकों में मुसलमान थे कि जो फंसे हुए थे, उनमें कमज़ोर भी थे, उनमें ख़वातीन भी थीं, बीमार भी थे, बूढ़े थे, जो ईमान तो ले आए लेकिन ये कि वो हिजरत के काबिल नहीं थे, तो वो अपने अपने इलाकों में हैं, अपने अपने कबाइल में हैं, वहाँ उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, उन्हें सताया जा रहा है, उन्हें मारा जा रहा है, प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, तो खास तौर पर उनकी नुसरत के लिए निकलना और उनको जान छुड़ाना और उनको बचा के लेकर आना, ये काम तो ऐसा है कि जिसमें गैरत ईमानी का बहुत ही शदीद तकाजा है, और मैं तो समझता हूँ कि गैरत इंसानी का भी तकाजा है। वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, और तुम्हें क्या हो गया, क्यों क़िताल नहीं करते अल्लाह की राह में, वल मुस्तदफीन, और उन कमजोर लोगों के लिए जो मगरूब बना दिए गए हैं, मिनर रिजाल मर्दों में से, वल निसाए और औरतों में से, वल विल्दान और बच्चों में से, अल्लज़ीना यकूलून जो ये कह रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, रब्बना अखरिजना मिन हाज़िल क़रियति ज़ालिम अहलुहा, ए हमारे परवरदगार हमें निकाल इस बस्ती से जिसके रहने वाले लोग ज़ालिम हैं, वज़अल लना मिन लदुनका वलीयन, और हमें अपने पास से कोई हमारा वली हिमायती मददगार बना दे, वज़अल लना मिन लदुनका नसीरा, और हमारे लिए खास अपने फजल से कोई मददगार भेज दे। अब उनकी जो ये आह बुका है वो भी तुम्हें आमादा नहीं कर रही कि उन पर जुल्म हो रहा है, उन पर सितम ढाए जा रहे हैं, और तुम जो है अपने घरों से निकलने के लिए तैयार नहीं हो। वैसे ये आयत आजकल बाज़ लोग जो हैं जो इस मुख्तलिफ किस्म के हमारे सियासी किस्म के जिहाद चल रहे हैं, जिन पर जिहाद फी सबीलिल्लाह का लेबल लगा देती हैं बाज़ जमातें और इस आयत को कोट करती हैं, तो वो बिल्कुल यूँ समझिए कि वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। ये किन से खिताब हो रहा है, जिनके यहाँ इस्लाम कायम हो चुका था, उनसे खिताब हो रहा है। हम अपने घर में इस्लाम कायम कर नहीं सकते, यहां पर कोई जिद्दोजहद नहीं कि इस्लाम आ जाए, हमारे यहां कुफर का निजाम चल रहा है, तो हम तो मुखातब ही नहीं इसके, मुखातब अहले ईमान है, और अहले ईमान का फर्ज क्या है, पहले अपने घर को दुरुस्त करो, पहले अपने मुल्क के अंदर इस्लाम कायम करो, जिहाद करना या करो, जाने जरिए याद हो ताहूत नहीं है यहां पर हुक्मरान, ताहूत की हुकूमत है, गैरुल्लाह की हुकूमत है, कुरान के सिवा कोई और कानून चल रहा है, मल्लम याकुम बिमान रदा फौलाए कहमुल काफिरून, वमल्लम याकुम बिमान रदा फौलाए कहमुल ज़ालिमून, वमल्लम याकुम बिमान रदा फौलाए कहमुल फासिकून, ज़ालिम फासिक और काफिर और मुश्रिक तो हम खुद हैं। तो अपना घर दुरुस्त करो और उसके बाद फिर तुम्हारी जमीयत होगी, तुम्हारा नज्म होगा, तुम्हारी कुव्वत होगी, हुकूमत तुम्हारी दोस्तियां करती फिरती है उन लोगों से जिनके खिलाफ के तुम जा रहे हो और अपनी जानें दे रहे हो। तो ये आयत अपनी जगह है, हर चीज को उसके कॉन्टेक्स्ट के अंदर रखना चाहिए। अल्लज़ीना आमनू युकातिलूना फी सबीलिल्लाह, जो लोग ईमान वाले हैं वो क़िताल करते हैं अल्लाह की राह में, वल्लज़ीना कफरू युकातिलूना फी सबीलित ताहूत, और जो लोग काफिर हैं वो भी क़िताल कर रहे हैं, जंग तो वो भी कर रहे हैं, अबू जहल भी तो लश्कर लेकर आया था, वो ताहूत की राह में क़िताल कर रहे हैं, फ़कातिलू औलिया शैतान, तो क़िताल करो, जंग करो शैतान की साथियों से,
शैतान के हिमायतियों से, हिजबु शैतान से, इन कैद शैतान काना ज़ईफा, यकीनन शैतान की चाल बड़ी कमजोर है, दिखाई देती है बड़ी जोरदार बड़ी बारोब, लेकिन यह कि अगर मर्द मोमिन खड़े हो जाए तो फिर उसके अंदर मालूम हो जाता है कि फुसफुसी चाल है। अलम तरा इला लज़ीन क़ीला लहुम कुफू अयदियकुम वअक़ीमु सलात वआतु ज़कात, जरा तुमने देखा नहीं उन लोगों की तरफ जिनसे कहा गया था कि अपने हाथों को बंधे रखो, रोके रखो और नमाज कायम करो और ज़कात दो। यह है कि जो मक्के के अंदर हुक्म था 12 बरस तक, मक्के में जब मुसलमानों पर जुल्म सितम तोड़ा जाता था, उन्हें सताया जा रहा था, तो बहुत से मुसलमान थे जोश में भी और यकीनन खुलूस के साथ होशमंद होकर भी कि हमें अपने इन भाइयों की मदद करनी चाहिए। अब ये सुमैया हमारे सामने जो है, जो कुछ हो रहा है उसके साथ, हमारी निगाहों के सामने यासिर के साथ जो कुछ हो रहा है, हुजूर हमें इजाजत दीजिए, आखिर हम जो है हम नामर्द नहीं है, हम बेगैरत नहीं है, हम बुजदिल नहीं है, लेकिन इजाजत नहीं थी। ये मनहज इंकलाब नबवी का इशू है। उस वक्त हुक्म यह था अपने हाथ थामे रखो, नगमा है बुलबुल शोरीदा तेरा खाम अभी, अपने सीने में इसे और जरा थाम अभी, एक वक्त आएगा तुम्हारे हाथ खोल दिए जाएंगे, अभी कुफू है दिया कु। लेकिन यहां सवाल पैदा होता है अलम तरा इला लज़ीना क़ीला लहुम कुफू अयदियकुम, ये फेल मजहूल है, कहा किसने था? मक्की कुरान में यह आयत मौजूद नहीं है, वहां भी यह हुक्म था मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हुजूर ने रोका। यह आयत तो उतर रही है मदनी कुरान में सूरह निसा में, तो मालूम हुआ कि उस वक्त भी वो हुजूर का हुक्म था जिसको कि अल्लाह ने वो ओन किया है, अल्लाह की तरफ से था ये। तो वही ये जली तो होती है, वही ये खफी भी होती है, या हुजूर के जिस इज्तिहाद को अल्लाह ताला, इसको तकरीर कहेंगे, जैसे हुजूर की हदीस हम कहते हैं, एक आपका कौल है, एक फेल है, एक तकरीर है, कोई काम आपके सामने किया गया आपने उसे रोका नहीं, तो गोया कि एक तरह से आपकी तरफ से रिकग्निशन मिल गई कि वो भी जायज है, यकीन गलत होता तो हुजूर रोक देते। इसी तरह अल्लाह ताला की किताब है, वही जली है, वो आ रही है, लेकिन हुजूर का वही खफी भी है हुजूर को जो आ जाती है, और एक ये कि हुजूर खुद इज्तिहाद कर रहे हैं, उसको अगर अल्लाह ने रोका नहीं तो गोया अल्लाह की तकरीर हो गई और वो भी अल्लाह ही की तरफ से हो गया और वो भी गोया कि अल्लाह ने ओन कर लिया। तो अब यह भी हो सकता है कि वही खफी के जरिए से अल्लाह ने मक्की दौर में हुजूर को यह हुक्म दिया हो कि जो है यहां नकल हुआ है, और यह भी हो सकता है ये हुजूर का अपना इज्तिहाद हो और उसको अल्लाह ताला ने कबूल किया हो। अलम तरा इला लज़ीना क़ीला लहुम कुफू अयदियकुम वअक़ीमुस सलात वआतुज़ ज़कात, अब यहां महज़ूफ है, उस वक्त तो कुछ लोग बड़े जोर शोर से कहते थे हमें इजाजत होनी चाहिए हम जंग करें, लेकिन अब क्या हाल हुआ? फलम्मा कुतिब अलैहिमुल क़िताल, जब उन पर जंग फर्ज कर दी गई, इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौनन्नास कख़शियतिल्लाहि अव अशद्द ख़शिया, तो अब यह देखने में आ रहा है कि इनमें से कुछ लोग इंसानों से उस तरह डर रहे हैं जैसे अल्लाह से डरना चाहिए, बल्कि उससे भी ज्यादा डर रहे हैं। अब जाहिर बात है ये वो मक्के के मुहाजरीन नहीं है, ये असल में वही मुनाफिकीन मदीना जो है उनका हाल है, लेकिन कंट्रास्ट दिखाने के लिए जो उस दौर की बात थी उसके मुकाबले में इसको ले आया गया कि असल ईमान तो वो था और ये जो कुछ है शक्ल, ये तो फिर कमजोरी है और निफाक की अलामत है। वकालू रब्बना लिमा कतबता अलैनल क़िताल, और वो कहते हैं कि परवरदिगार ये हम पर तूने क्यों फर्ज कर दी जंग, लौला अख़्तना इला अजलिन करीब, अभी भाई परवरदिगार कुछ और अरसे के लिए, कुछ देर के लिए और क्यों ना मुअख़्खर किया इसको। कुल मताउ दुनिया कलील, ए नबी कह दीजिए दुनिया का साजो सामान ये बहुत हकीर सी शय है, वल आखिरत खैरुल लिमन इत्तका, और आखिरत बहुत बेहतर है उसके लिए जो तकवा की रवश इख्तियार करे। वला तुज़लमून फतीला, और तुम पर धागा भर भी कोई जुल्म नहीं होगा, हक तलफी नहीं होगी, तुम्हारे जो भी आमाल हैं, इन्फाक है, किताल है, जो भी अल्लाह की राह में इशार है, भरपूर तुम्हें उसका अजर व सवाब दे दिया जाएगा। एनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत, अब जाहिर बात है कि किताल से जी चुराने में असल सबब क्या था? मौत का खौफ, अब उसको खोला जा रहा है जो उनके दिल के अंदर है। एनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत, जहां कहीं भी होगे मौत तो तुम्हें आ लेगी, पालेगी। वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, खा तुम बड़े मजबूत 45 दिलों के अंदर अपने आप को जाकर महसूर कर लो, बुरूज किले के लिए आता था, मुशय्यदा बहुत मजबूत। वह इन तुसीबुम हसनतुन यकूलू हाजही मिन इंदिल्लाह,
इन मुनाफिकीन का एक और तर्ज अमल देखिए, अगर मुसलमानों को कोई अच्छी शय मिल गई, कोई फतह हो गई, कोई और खैर आ गया, हुजूर की तदबीर के अच्छे नताइज निकल आए, तो उसे हुजूर की तरफ मंसूब नहीं करते थे। क्या कहते थे, इन तुसीब हम हजरतों यकूल हाजही मिन इंदिल्लाह, बड़ा अल्लाह का फजल हुआ, बड़ा अल्लाह का करम हुआ, अल्लाह ने किया है। व इन तुसीब हम सैयतुन, अगर कोई तकलीफ आ गई, कोई मुसीबत आ गई, यकूल हाजही मिन इंदिक, ए मोहम्मद आपकी वजह से हुआ, या आपने ये गलत इकदाम किया, आपने ये फैसला कर लिया कि खुले मैदान में जाके जंग करेंगे, हमने तो मशवरा दिया था आपको, आपकी भी राय यही थी कि मदीने के अंदर मैसूर होकर जंग करें, खैर आ गई तो अल्लाह की तरफ से, और अगर तकलीफ आ गई तो है मोहम्मद आपकी तरफ से। कुल कुल्लु मिन इंदिल्लाह, कह दीजिए ये सब चीजें, खैर हो, शर हो, तकलीफ हो, आसानी हो, मुश्किल हो, जो भी सूरत में, सब अल्लाह की तरफ से है। फमालहा उलाई कौम ला यकादून यफकहून हदीसा, तो इन लोगों को क्या हो गया है कि ये कोई बात भी नहीं समझते, इनकी मत बिल्कुल मारी जा चुकी है। अब यहां जो अगली आयत है इसके बारे में काफी कौल हैं, लेकिन जो मेरे नजदीक राजे हैं वो मैं बयान कर रहा हूं कि इसमें तहवील खिताब है। शुरू में जो खिताब किया जा रहा है वो उन मुसलमानों को जिनकी तरफ से ये कमजोरी या निफाक जाहिर हो रहा था। वमा असाबक मिन हसनतिन फमिन अल्लाह, वमा असाबक मिन सैयतिन फमिन नफसिक, देखो ए मुसलमान, जो भी कोई खैर तुम्हें मिलता है तुम्हें यही कहना चाहिए अल्लाह की तरफ से, अगरचे खैर भी अल्लाह की तरफ से और शर भी अल्लाह की तरफ से। ये तो जो हमारे ईमान का है वो ईमान मुफस्सल, वल्कद्र खैर ही व शर ही मिन अल्लाह ताला वल्बासिबादल मौत, हमारा ईमान इस पर है। लेकिन तरीका क्या है इंसान के लिए, अदब क्या है, सही क्या है, वो ये है कि खैर मिले अल्लाह का फजल है, और अगर कोई खराबी हुई है मेरी किसी गलती से हुई है, मुझसे कोई कोताही हुई है, मुझे अल्लाह ताला ने कोई तादीब फरमानी चाहिए। वारसलना का लिन्ना से रसूला, और ए नबी हमने आपको तो लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजा है। एक ये कौल है कि इसमें तहवील खिताब है, एक ये कि दरमियानी टुकड़े में भी खिताब तो हुजूर से ही है लेकिन इस्तेजाब के अंदाज में, अच्छा तो जो इन्हें खैर मिल जाए तुम्हें वो तो है अल्लाह की तरफ से, और जो कोई बुराई आ जाए तो ए नबी आपकी तरफ से है, क्या बात ये कह रहे हैं जबकि अल्लाह ने आपको तो रसूल बनाकर भेजा है। तो ये दो ताबीरें हैं इसकी, मेरे नजदीक पहली ताबीर राजे, व कफा बिल्लाह शहीदा, और अल्लाह ताला काफी है गवाह के तौर पर या मददगार के तौर पर। मैं जो तेरे रसूल फकत अता अल्लाह, जो कोई इताअत करता है रसूल की, जिसने इताअत की रसूल की उसने इताअत की अल्लाह की। ये टुकड़ा बहुत अहम है इसलिए कि इसके साथ ही आप हदीस अपने दिमाग में टांक लीजिए, अपने जहन में, इसलिए कि ये जो काम था सारा का सारा जमाती जिंदगी के तहत हो रहा था, और उसमें रसूल जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जंग में है तो कमांडर इन चीफ है, लेकिन कमांडर इन चीफ के साथ दूसरे छोटे कमांडर्स भी तो होते हैं, मैमना पर, मैसरा पर, कल्ब पर, अकब पर, हरावल दस्ते पर कौन है। लिहाजा चेन है ये इताअत की, समोताअत की, कि हुजूर ने फरमाया मन अतानी फकत अता अल्लाह, वो तो यही बात आ गई, मन जो तेरे रसूल फकत अता अल्लाह, मन अतानी फकत अता अल्लाह, व मन आसानी फकत असल्लाह, जिसने मेरी इताअत की अल्लाह की इताअत की, जिसने मेरी नाफरमानी की अल्लाह की नाफरमानी की, वह मन अता अमीरी फकत अतानी, जिसने मेरे मुकर्रर करदा अमीर की इताअत की उसने मेरी इताअत की, वह मन आसा अमीरी फकत आसानी, और जिसने मेरे मुअय्यन करदा अमीर की मुखालफत की या उसकी नाफरमानी की उसने मेरी नाफरमानी की। तो ये चेन चलेगी ऊपर से नीचे तक, जो भी जमात होगी, लश्कर होंगे, उसमें जो है रैंक्स होंगे, उसमें काडर्स होंगे, इसी तरीके से ये समोतात जो है उसकी एक तंजीर चलती चली जाएगी। वमन तवल्ला फमा अरसलना का अलैहिम हफीजा, अब जो इससे मुंह मोड़ दें, रूगर्दानी करें, तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको उन पर दारोगा बनाकर या जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा है, वो फिर अपना मामला अल्लाह के यहां जाकर वो खुद उसका मुहासबा जो है फेस करेंगे। वह यकूलून ताह, और इन मुनाफिकों का हाल यह है कि आपके सामने जो कहते हैं ताह, ठीक है आपने जो फरमाया कबूल है, हम इस पर अमल करेंगे। फायदा बरदू मिन इंदिका, जब आपके पास से जाते हैं, बैत ताइफतुम मिनहुम गैर अल्लज़ी तकूल, और अब उनमें से एक ग्रोह जो है वो जाकर ऐसे मशवरे आपस में शुरू कर देता है जो खिलाफ है उसके जो वो वहां कहकर गए हैं। सामने तो हो गई, बाद में जाकर जो है रिशा दवानी, साजिश। वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून, और अल्लाह लिख रहा है, नामा आमाल उनका तैयार हो रहा है,
वो जो भी मशवरे करते हैं। फारिज अनहुम, तो है नबी इनसे एराज कीजिए, इनको दफा कीजिए, चश्म पोशी कीजिए, ये कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। इसमें भी मसलहत यह है कि अभी इनके खिलाफ इकदाम करना खिलाफ मसलहत है। जैसे एक दौर में फरमाया गया कि अभी फाफू वस्फाहू, इन यहूदियों को जरा अभी इनकी शरारतों पर नकीर न कीजिए, जो कह रहे हैं सब्र कीजिए, इसलिए कि अभी इसी के अंदर मसलहत है कि अभी ये महाज न खोला जाए। इसी तरह इनके बारे में कहा कि आरिज़नु, अभी जरा कुछ अरसे के लिए, यहां अल्फाज तो नहीं है वो अरसे के लिए, लेकिन नतीजे के तौर पर, इसलिए कि ग़ज़वा तबूक के बाद फिर हुज़ूर ने इन पर गिरफ्त शुरू की। वो वक्त आ गया कि उसके बाद इनके पर्दे चाक कर दिए गए, जो पर्दे पड़े रहे थे अब तक वो पर्दे उठा दिए गए थे। फ़ारिज़नु व तवक्कल अल्लाह, और आप अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, व कफ़ा बिल्लाहि वकीला, अल्लाह काफी है सहारे के तौर पर। यानी इनकी ये रेशा दवानियां, इनके ये मशवरे, इनकी ये साजिशें, ये सब जो है पादर हवा है, और ये सब नसीहत मनसिया हो जाएंगी, आप फिक्र न कीजिए। अफला ये तदब्बरून अल कुरान, तो क्या ये लोग कुरान पर तदब्बुर नहीं करते? पढ़ते तो हैं, मैंने आपसे कहा ना नमाजें तो वो पढ़ते थे, जो भी मुनाफिक था उसे उस वक्त नमाज तो पढ़नी पड़ती थी, वरना तो मुसलमान न माना जाता। आज तो मुसलमान माने जाने के लिए नमाज जरूरी नहीं है, उस वक्त तो जरूरी थी। बल्कि अब्दुल्ला इब्ने उबै तो पहली सफ में होता था, और जुमे के रोज तो खास तौर पर हुजूर के खुतबे से पहले खड़ा हो जाता था और ऐलान करता था, लोगों तवज्जो से सुनो, ये अल्लाह के रसूल हैं, अपनी चौधराहट के इजहार के लिए कि मैं यहां का चौधरी हूं। तो वो नमाजें तो पढ़ते थे, कुरान सुनते थे, लेकिन अफला ये तदब्बरून अल कुरान, कुरान पर तदब्बुर नहीं करते। ये कुरान इनके सिरों पर से गुजर रहा है, या इनके एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से निकल रहा है। वलौ काना मिन इंद गैरिल्लाह, अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और के पास से आया होता, लवजदु फी इख्तिलाफन कसीरा, तो इसमें बहुत से तजादात वो पाते। इस पर गौर करोगे, ये बड़ा मरबूत कलाम है, इसका पूरा फलसफा जो है बहुत मंतकी तौर पर मरबूत है, इसके अंदर कहीं कोई तजाद नहीं है। वह जाऊ अमरु मिन अल अम्र, इन्हीं मुनाफिकीन का एक और रविश, जब इनके पास कोई खबर पहुंचती है किसी बात की, मिन अल अम्र अविल खौफ, अमन के बारे में या खौफ के बारे में, कहीं से खबर आ गई कि फला कबीला चढ़ाई करने की तैयारी कर रहा है, हमला करेगा, अजाऊ बही, तो वो उसको फैला देते हैं, नशर कर देते हैं, आम कर देते हैं, ताकि लोगों में खौफ और हिरास पैदा हो जाए। ये इसी से इजा का लफ्ज आजकल बना हुआ है, रेडियो को, नशर को, ब्रॉडकास्टिंग के लिए ये लफ्ज है अरबी का, जदीद अरबी का, इजातुल जुमहूरियतुल मुत्तहिदतुल अरबिया। ये जो रेडियो है, दिस द रेडियो ऑफ यूनाइटेड अरब रिपब्लिक, ये मैं सुना करता था कभी, शेख अब्दुल बासित अब्दुल समद की किरात हुआ करती थी मिस्र से, तो वो इजातुल जुमहूरियतुल मुत्तहिदतुल अरब, तो ये जो है वो इजा अब नशर करने के लिए, अजाऊ में ही वो उसको नशर कर देते हैं। वह लौ रद्दू हो इलर रसूल, अगर वो उसको लौटाते रसूल की जानिब कि हुजूर ये खबर आई है, इस तरह की इतला आई है, वह इला उलुल अम्र मिनहुम, या जो और उलुल अम्र है, बहरहाल औस के सरदार हैं, साद इब्न इबादा हैं, उन तक बात पहुंचा दें, उस खज़रज के सरदार, या औस के सरदार हैं साद इब्न मास, उन तक पहुंचा दें। अगर ये करते लअलिमहुल्लज़ीना यस्तंबितूनहु मिन्हुम, तो ये बात उन लोगों के इल्म में आती जो उसका इस्तिंबात कर सकते, नतीजा निकाल सकते, कितनी बात सही है, इसका नतीजा क्या निकल रहा है, हमें क्या कदम उठाना चाहिए। और जब उन्होंने वो खबर ऐसे ही जो है फैला दी, तो उसका नतीजा क्या होगा कि लोगों में एक सरासीमगी पैदा हो गई, एक फिक्र पैदा हो गया, जिसे आप कहते हैं दुनिया में हो जाता है, सनसनी सी पैदा हो जाती है। वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, और अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम्हारे शान में हाल ना होती, लतबअतुम शैतान इल्ला कलीला, तो तुम सब के सब शैतान ही की पैरवी करते सिवाय चंद के। फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, क़िताल के ज़िमन में ग़ालिबन मेरे नजदीक, कुरान मजीद की सख्त तरीन आयत यह है, लेकिन इसमें सख्ती लफ्जी नहीं है, मानवी है। फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, तो ऐ नबी आप तो जंग करें अल्लाह की राह में, ला तुकल्लफ़ इल्ला नफ्सक, आप पर कोई जिम्मेदारी नहीं है सिवाय अपनी जात के। तो हर दिल मोमिनीन, अहले ईमान को जितना भी आप उकसा सके उकसा, इख्तियार तो नहीं, यानी अगर कोई और नहीं निकलता अकेले निकल गए, जैसे कि हजरत अबू बकर ने कहा भी था, जब कहा गया कि बानीन ज़कात के मामले में नरमी कीजिए, कोई नहीं मेरा साथ देगा, मैं अकेला जाऊंगा, अजीमत। तो है नबी आपको तो ये काम करना, आपका तो फर्ज मन से भी है, आपको हमने भेजा इसलिए,
هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. آپ کو تو کرنا ہے. فقاتل في سبيل الله لا تكلف الا نفسك. کوئی اور نہیں جا رہا ہے تو آپ پر ذمہ داری نہیں ہے. حرض المؤمنين, یہ حرض زواد کے ساتھ ہے, ایک حرص ہے سواد کے ساتھ. ہارا سواد, حرص, تما, کسی چیز کی لالچ. تحریص کے معنی ہو گئے کسی میں کسی شے کی ترغیب پیدا کرنا, لالچ پیدا کرنا, پرسویشن. حرض, یہ دوڑ جو آیا ہے یہ ہے جیسے اکسانا, لوگوں کے جذبات کو جوش میں لانا, ایمان کے اندر ان کے جوش پیدا کرنا, یہ ہوگا. یہ حرض حرص سے, یہ دوڑ ایک نقطے سے بڑا فرق واقع ہوا ہے. وہ حرض المؤمنین اصلاح یقف با اصل نذین کفر. ہو سکتا ہے یا امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد ہی ان کافروں کی قوت کو روک دے, تھام لے ان کی جنگ جو ابھی بڑی ان کی چلت پھرت ہو رہی ہے. ابھی یہ کچھ عرصے کی بات اور ہے, وہ وقت بس آیا چاہتا ہے کہ ان میں دم نہیں رہے گا. اس لیے کہ سن پانچ میں, یوں سمجھئے یہ سن چار میں نادل ہو رہی ہے سورہ نساء, سن پانچ میں سورہ احزاب ہے, اور غزوہ احزاب کے بعد کہہ دیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ آخری بار تھی کہ قریش ہم پر ہمراہ آور ہوئے. لن یغزوکم قریش بعد عامہم ھذا ولکنکم تغزونہم. اے مسلمانوں, بس قریش کی بس ہو گئی ہے, اب وہ آئندہ کبھی تم پر حملہ آور ہونے کی ہمت نہیں کر سکتے, اب تو تم ان کے اوپر ان کے خلاف اقدام کرو گے. اس لیے چھٹے سال میں اگلے سال آپ نے سفر کیا عمرے کا, ٹریٹی ہو گئی, انا فتحنا لک فتحا مبینا, صلح حدیبیہ, اور اس کے بعد ساتویں سال میں اللہ تعالیٰ نے فتح خیبر عطا فرما دی, اور آٹھویں سال میں مکہ فتح ہو گیا. وہ ایک بعد دوسری جو تالے ہیں وہ کھلتے چلے گئے, اور اسی وقت وہ پھر سورہ صف نازل ہو گئی تھی کہ اب وأخرى تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب. یہ بھی غزوہ احزاب کے فوراً بعد نازل ہوئی کہ اے نبی بشر المؤمنین, اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ وہ سخت دور گزر گیا, اب اللہ کی طرف سے نصرت اور فتح تمہارے قدم چوما چاہتی ہے. اصل نہ ہو یقف باسل نذیر کفر. امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کی قوت کو تھام لے گا, ان کی جنگ کو روک دے گا. واللہ اشد باسن و اشد و تنکیلا, اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت سخت ہے جنگ میں بھی, قوت میں بھی, اور سزا دینے میں بھی, اور سختی اور عقوبت میں بھی. اس کے بعد پھر تمدنی چیزیں کچھ آ رہی ہیں. یہ اب پھر مسلمانوں سے خطاب آ رہا ہے. یہ منافقین سے دو باتیں آ چکی, ایک اطاعت رسول جو ان پر شاک گزرتی تھی, اور ایک قتال فی سبیل اللہ جو ان کے لیے بہت بڑا امتحان بن جاتا تھا. من یشفع شفاعت حسنت یکن له نصیب منہا. انسانی معاشرے کے اندر سفارش کرنا کسی کے لیے, یہ بھی ایک اس کا لازمی سا حصہ ہوتا ہے. کوئی شخص ہے, اس کی کوئی احتیاج ہے, آپ جانتے ہیں کہ نیک آدمی ہے, صحیح آدمی ہے, بیروپیہ نہیں ہے, دوسرے شخص کو جانتے ہیں کہ وہ اس کی مدد کر سکتا ہے, آپ جا کر اس کے لیے کہیں کہ اس کی مدد کی جائے, میں اس کو جانتا ہوں, یہ کوئی پروفیشنل بیگر نہیں ہے. یا اسی طرح کا معاملہ, کوئی مقدمے کا مسئلہ ہے, آپ کے علم میں کچھ حقائق ایسے ہیں کہ جو فائل کے اوپر جو پولیس نے جو بھی کر رکھی ہے کارروائی, وہ دھوکہ دینے والے ہیں, ڈیسیونگ ہیں, تو آپ جاتے ہیں کسی کے پاس اور کہتے ہیں کہ یہ بات یوں ہے, تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. اچھائی کے لیے, نیکی کے لیے, بھلائی کے لیے, خیر کے لیے, عدل کے لیے, انصاف کے لیے اگر سفارش کی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں, بلکہ اس سے اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا. من یشفع شفاعتا حسنۃ, جو کوئی سفارش کرتا ہے اچھی, یکن لہ نصیب منہا, اسے اس میں سے بھی حصہ ملے گا, اس کی نیکی, اس کے اجر و ثواب میں سے اسے حصہ ملے گا. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِنْهَا, اور کسی نے بری سفارش کی, غلط سفارش کی, جھوٹی کی, حقائق کو توڑا مروڑا, تو پھر اس کے جرم کے اندر جو جس کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے وہ بھی شریک ہو گیا, اس کا برابر کا حصہ دار ہو گیا. وَاللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا, اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے پر قوت رکھنے والا ہے. ایک اور بات, معاشرے کے اندر گریٹنگز کا معاملہ ہوتا ہے, جب ملیں تو آپس میں کس طریقے سے کوئی سلام کریں, یا کیا گڈ مارننگ کہیں, کیا کہیں, صباح الخیر اور مساء الخیر کہیں, کیا کہیں. اس کا بھی اس وقت اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس کا قاعدہ کیا ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا, جب تمہیں کوئی دعا دی جائے, اصل میں عربوں کے ہاں چونکہ یہ رواج تھا, حیاک اللہ حیاک اللہ حیاک اللہ, اللہ جو ہمارے ہاں سرائے کے علاقے میں حیاتی ہوئے, تمہاری عمر بڑھے, اللہ تعالیٰ عمر زیادہ کرے, تو یہ وہ انداز ان کا تھا کہ حیاک اللہ. تو اسی سے جو بھی گریٹنگز ہیں ان کے لیے لفظ تحیہ بن گیا ہے.
इज़ा हुई तुम भी तहियतिन, जब तुम्हें कोई दुआ दी जाए तो फिर तुम भी दुआ दो बे अहसन मिन्हा, उससे बेहतर। अस्सलामु अलैकुम के जवाब में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह इजाफा करके दीजिए, लौटाइए। और उद्दुआ, कम से कम उतनी तो करो कि बराबर जो है वो बात उसको लौटा दो। इन्नल्लाह काना अला कुल्ल शैइन हसीबा, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज का हिसाब करने वाला है। ये छोटी छोटी चीजें भी जो है इनकी भी अहमियत है, आदाब है इंसानी जिंदगी के अंदर, और माशरती जिंदगी में हुस्न पैदा होता है उससे, आपस की मोहब्बत पैदा होती है। अल्लाह ला इलाहा इल्लहु, अल्लाह वो है कि जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामत ला रैब फीह, वो लाज़िमन जमा करेगा तुम्हें क़ियामत के दिन जिसमें कोई शक नहीं। वमन असदक़ु मिनल्लाहि हदीसा, और अल्लाह से बढ़कर अपनी बात में सच्चा कौन होगा। अब ये मुनाफिकीन से फिर अगली बात शुरू हो रही है, और ये है तीसरी बात, हिजरत। वो लोग के जो कुदरत रखने के बावजूद, मकदरत रखने के बावजूद हिजरत नहीं कर रहे थे, यानी एक तो वो है जो बीमार हैं, बूढ़े हैं, रास्ता नहीं चल सकते, रास्ता उन्हें आता नहीं है, औरतें हैं, उनका मामला तो पहले आ चुका, उनके लिए तो तुम्हें कताल करना चाहिए ताकि उन्हें छुड़ाओ वहां से। एक वो है जो कि अपने उन काफिर कबीलों के अंदर, अपनी उन बस्तियों के अंदर आराम से रह रहे हैं, और वो हिजरत नहीं कर रहे, जबकि हिजरत अब फर्ज कर दी गई थी। और हिजरत फर्ज क्यों कर दी गई थी ये भी समझ लीजिए, इसलिए कि जब हुजूर की दावत और तहरीक जो है वो इस मरहले में आ गई कि अब कताल चाहिए, तो अब जाहिर बात है कि जो ऑफेंसिव लेना है बातिल के खिलाफ, जो इकदाम करना है, तो जितनी भी अवेलेबल ताकत है उसे एक मरकज पर आना जरूरी है। अगर मुंतशिर पड़े रही ताकत सारी तो फिर यह है कि वह आपकी कामयाबी का इम्कान कम है। अब तो जितनी भी आपको मैन पावर अल्लाह ने फराहम की है अब तक, उस सबको बुलाओ एक मरकज पे हो, ताकि पूरी कुव्वत के साथ एक जगह से फैसला को इकदाम किया जा सके, ये उसकी हिकमत है। तो जो हिजरत हुई थी पहले मक्की दौर में जो हबशा की थी, वो ऑप्शनल थी, वो तो सिर्फ इजाजत थी हिजरत की, उसका हुक्म नहीं था, हिजरत मदीना का हुक्म था। अब जो लोग हिजरत नहीं कर रहे उनका जिक्र है, उन मुनाफिकों का, कि जो इस बिना पर मुनाफिक करार पाए कि वो हिजरत नहीं कर रहे। फमा लकुम फिल मुनाफिकीन फियतैन, और तुम्हें क्या हो गया है, ऐसे मुनाफिकों के बारे में ये बात आगे वाजे हो जाएगी कि किन मुनाफिकीन का तस्करा है ये। तुम दो ग्रोहों में तकसीम हो गए हो, यानी कुछ लोग उनकी हिमायत करते, नहीं भाई ठीक है कोई बात नहीं, उनके साथ कोई नरमी होनी चाहिए, आखिर ईमान तो लाए थे ना, अब नहीं हिजरत कर सके। और कुछ लोग जो है वो अल्लाह के हुक्म के मामले में सख्ती से अमल करना चाहते हैं। तो मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया, उनके बारे में दो ग्रोह में क्यों तकसीम हो गए। वल्लाहु अरकसहुम बिमा कसबू, अल्लाह ने तो उनके करतूतों के सबब उनको उलट दिया, यानी उनका हिजरत न करना दर हकीकत सबूत है इस बात का कि ईमान सल्ब हो गया उनका। हाँ कोई मजबूरी होती, उज्र होती तो बात और थी। अतुरीदून अंतहदू मन अदल्लल्लाह, क्या तुम चाहते हो कि उनको हिदायत दे दो जिनकी के गुमराही पर अल्लाह की तरफ से मोहर तस्दीक सब्त हो चुकी है। वमा युद्लिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला, और जिसकी गुमराही पर अल्लाह की तरफ से आखिरी मोहर तस्दीक सब्त हो चुकी हो, फिर तुम उसके लिए कोई रास्ता ना पाओगे। वद्दू लौ तकफुरूना कमा कफरू, ये लोग जो उनके बारे में नरमी की बातें कर रहे हैं, बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें, ये चाहते हैं कि जैसे उन्होंने कुफर किया तुम भी करो। फतकूनूना सवान, ताकि तुम बराबर हो जाओ, बिल्ली की दुम कट गई, वो चाहती है सब बिल्लियों की दुमें कट जाए। फला तस्जू मिनहुम औलिया, तो अब उनको अपना दोस्त मत समझो, अपना बिमायती मत जानो। हत्ता युहाजरू फी सबीलिल्लाह, जब तक कि वो हिजरत ना करे अल्लाह की राह में। यह गोया कि अब लिटमस टेस्ट है उनके ईमान का, हिजरत नहीं करते तो गोया कि मोमिन नहीं है, मुनाफिक है। वह इन तवल्लो, और अगर वो पीठ मोड़ ले हिजरत ना करे, फखुजूहुम पकड़ो उन्हें, वक्तलूहुम कत्ल करो उन्हें, है सो वजह तुम जहां पाओ, यानी फिर वो काफिरों के हुक्म में है चाहे वो कलमा पढ़ते हो, लेकिन अगर हिजरत नहीं कर रहे हैं, जो हिजरत फर्ज कर दी गई है उन पर, अगर वो नहीं कर रहे हैं तो गोया कि वो काफिरों के हुक्म में, उसी के हुक्म में, उन्हें पकड़ो कत्ल करो जहां पाओ। वला तत्तखिजु मिनहुम वलियन वला नसीरा, उनमें से किसी को भी अपना वली और मददगार मत बनाओ। इल्लल्लज़ीना यसिलूना इला क़ौमिन, अब इसमें इस्तिस्ना है, एक ऐसे कबीले में इस किस्म के मुनाफिक मुसलमान मौजूद है कि जिनसे आपकी सुलह है, कबीले की कबीला सुलह है, तो आज़ाई बात है कि उस सुलह को वो भी, वो ये सुलह उनको भी कवर कर रही है जो उसमें है मुनाफिक। इल्लल्लज़ीना यसिलूना इला क़ौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाक, सिवाय उनके कि जिनका ताल्लुक हो एक ऐसी कौम से, ऐसे कबीले से कि जिनके और तुम्हारे दरमियान कोई मुआहदा है,
और या दूसरी शक्ल क्या है, और जाऊ कुम हसरत सुदूर हो, या ऐसे लोग भी होते थे जो आए तुम्हारे पास और उनके दिल जो हैं बड़े थोड़े हो गए हैं, तंग हो गए हैं, अयुकातलुकुम और युकातलु कौम हो, उनमें इतनी जुरत नहीं रही है कि वो आपके साथ होकर अपनी कौम के खिलाफ लड़े या अपनी कौम के साथ होकर आपके खिलाफ लड़े मुसलमानों। अब चूंकि इंसानी माशरे में हर सतह के लोग होते हैं और हर हाल में रहे हैं, हर दौर में रहे, हर दौर में रहेंगे, तो ये गोया कि तो मैनुअल ऑफ रेवोल्यूशन है, रेवोल्यूशनरी स्ट्रगल के अंदर इस तरह की सिचुएशन आएंगी, हर किस्म के इंसान होंगे। कुछ ऐसे कमजोर लोग थे वो कहते थे भाई हमारे लिए लड़ना भड़ना मुश्किल नहीं है, ना मुश्किल है, ना तो हम अपनी कौम के साथ होकर मुसलमानों से लड़ेंगे ना मुसलमानों के साथ होकर अपनी कौम से लड़ेंगे। इनके बारे में भी कहा कि इनको भी दफा करो, इनको भी कत्ल ना करो, इनको भी छोड़ दो, इनकी भी जान बख्शी करो। तो दो इस्तिस्ना आ रहे हैं, एक तो इस्तिस्ना किन से है कि जिनके साथ, जिनके कबीले के साथ तुम्हारा मुआहदा है उसके मुनाफिकीन के ऊपर वो हुक्म नहीं आएगा खुजूहुम वक्तुलूहुम हैसू सकीफ्तुमूहुम, कि उन्हें पकड़ो और कत्ल करो जहां पाओ। दूसरे वो है कि जो ये कह दें कि हुजूर हमें बस ये कबूल कर लीजिए, हम ना आपके साथ होकर अपने कौम से लड़ सकते हैं, ये हिम्मत हमारे अंदर नहीं है, ना ये है कि हम वादा करते हैं कि आपके खिलाफ अपनी कौम की कभी मदद करेंगे। तो फरमाया वलौ शा अल्लाह, अगर अल्लाह चाहता लसल्लतकुम अलैकुम फलकातलूकुम, ये भी तो हो सकता था कि अल्लाह उन्हें तुम्हारे खिलाफ मुसल्लत कर देता और वो तुम्हारे खिलाफ क़िताल करते। फ़इन्न तज़रूकुम फ़लम युक़ातिलूकुम, अब अगर उन्होंने तुम्हें छोड़ दिया और तुमसे जंग नहीं कर रहे हैं, वालक़ौ इलैकुम अस्सलामा, और तुम्हारी तरफ वो सुलह पेश कर रहे हैं, फ़मा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, तो ऐसे लोगों के खिलाफ इकदाम करने की अल्लाह ने तुम्हें इजाजत नहीं दी है। तो समझते जाइए इस बात को कि जो मुनाफिक है उनमें से आम कायदा यह है कि अब जो भी इकदाम उनके खिलाफ होगा उन्हें पकड़ो और कत्ल करो, वो काफिरों के हुक्म में है अगर वो हिजरत नहीं कर रहे। हिला ये नंबर एक कि उनके कबीले से तुम्हारा मुआहदा है तो वो कवर कर जाएगा उनको। दूसरा ये कि वो आकर अगर ये कह दे कि हम न्यूट्रल हो जाते हैं बिल्कुल, तब भी उन्हें छोड़ दो। तीसरा एक और क्या, सतजदूना आखरीन, तुम पाओगे एक और किस्म के लोगों को, युरीदूना यामनू को व यामनू कौमहू, वो भी कहते तो ये है, चाहते हैं कि तुमसे भी अमन में रहे अपनी कौम से भी अमन में रहे, इसमें नहीं आना चाहते झगड़े में। कुल्लमा रुदू इल फितनत उनकी सूफिया, लेकिन जब कहीं कोई आजमाइश का वक्त आता है तो वो उसके अंदर ऊंधे हो जाते हैं, जब देखते हैं कि हमारी कौम का पलड़ा भारी है तो मुसलमानों के साथ जो है वो जंग करने के लिए भी तैयार हो जाते हैं कि अब तो फतह हमारी होने वाली है तो माल गनीमत में से हमें भी हिस्सा मिल जाएगा। फाइल लब आता जदूकुम, तो ऐसे लोग अगर तुम्हें तुमसे अलहदा नहीं रहते, बाज नहीं रहते तुम्हारे खिलाफ लड़ने से, वह युल्कू इलैकुम सलमा, और अगर तुम्हारे सामने सुलह पेश नहीं करते, वह यकफ्फू अयदीहुम, और अपने हाथ नहीं रोकते, फखुजूहुम, तो पकड़ो उन्हें, वक्तलूहुम, और कत्ल करो उन्हें, हैसो सकीफ्तुमूहुम, जहां भी कहीं पाओ। यानी अगर गद्दारी उन्होंने कही है, एक वादा किया था उसके खिलाफ किया है, तो फिर ये वो जो अमान थी वो खत्म हो गई। उलाएकुम जालना नकुम अलैहिम सुल्ताना मुबीना, ऐसे लोगों के खिलाफ हमने तुम्हें सनद और कुव्वत अता कर दी है कि तुम उसके खिलाफ खुला इकदाम कर सकते हो। अब एक और माशरती मसला आ रहा है, क्योंकि ये जो अब चल रही थी, यू समझिए ना कि पूरे अरब के अंदर अब तो भट्टी दहक गई है, जंगें हो रही हैं, जगह जगह हो रही हैं, मार्के हो रहे हैं। हमारे पास तारीख में जो लिखे आए हैं सीरत में, तो बड़े बड़े मार्के हैं जिनमें कि हुजूर शरीक रहे, लेकिन ये कि ये तो एक चौमुखी सी जंग थी जो चल रही थी मुसलमान, इससे आपको अंदाजा हो रहा है इन आयात से कि असल सिचुएशन जो है वहां की सोशल सिचुएशन और ट्राइबल जो उनका माशरा था उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स थे। अब इसमें ये है कि फर्ज कीजिए किसी शख्स ने किसी मुसलमान को मार दिया, लेकिन ये उसने कहा कि मैंने तो मारा नहीं, मेरे इत्तेफाक से मैंने तो तीर चलाया था किसी जानवर पर, किसी हिरन पर लग गया, इसको हो सकता है, ये मुमकिन है। तो अब किसी मुसलमान का मुसलमान को कत्ल करना दो तरह का है, कत्ल खता और कत्ल अमद, उसका क्या हुक्म है। मां काना ले मोमिन अन यक्तुल मोमिनन इल्ला खता, किसी मोमिन के लिए यह रवा नहीं है कि मोमिन को कत्ल करे मगर खता, खता के तौर पर, निशाना चूक गया, किसी को जाल लगा, अब गाड़ी है एक्सीडेंट हो गया, आप चला रहे थे, कोई उसके नीचे आ गया, मर गया, आप तो उसे मारना नहीं चाहते थे। चुनाचे सऊदी अरब में यह भी इसी मद के तहत ये फैसले होते हैं इसके एक्सीडेंट्स के, इस कानून है कत्ल खता के तहत, वो कानून क्या है। वमन कतला मोमिनन खतान, और जो शख्स किसी मोमिन को कत्ल कर दे कत्ल खता गलती से, फतहरीर रकबतिन मोमिनतिन,
तो एक मुसलमान गुलाम की गर्दन का आजाद कराना वह दियत उन मुसलमतुल इलाह नहीं और दियत खून बहा उस मकतूल का उसके घर वालों को अदा करना लाजिम है इल्ला यसद्दकू इल्ला ये कि वो माफ कर दें, खून बहा देना होगा यानी कत्ल खता के बदले में आप कत्ल नहीं करेंगे। कत्ल अमद की जगह में कत्ल है लेकिन यह कि कत्ल खता में कत्ल नहीं होगा। कत्ल की जगह क्या होगा, एक तो खून बहा और नंबर दो ये कि ये जो गुनाह हो गया तुमसे सरजद इसके लिए गुनाह के असर को हता खत्म करने के लिए अल्लाह ने एक हक अपना रख दिया कि एक गुलाम को आजाद करो। फ इन कान अमिन कौम अदूविल लकुम और अगर वो मुसलमान था एक ऐसे कबीले से कि जो तुम्हारा दुश्मन कबीला है, था मुसलमान और तुम्हारे हाथों मारा गया है गलती से, वह हुआ मोमिन था वो खुद मोमिन फतहरीर रकबतिन मोमिना तो फिर सिर्फ एक मुसलमान आजाद का एक गर्दन छुड़ा देना काफी होगा क्योंकि काफिर कबीले का आदमी था। अब उसको अगर दियत दी जाएगी तो काफिर को पहुंच गई, वो तो उसके घर वाले काफिर हैं, दियत यहां माफ हो गई लेकिन यह है कि उसको जो एक गुलाम को आजाद करना जो अल्लाह का हक था वो बरकरार रहेगा। वह इन कान अमीन कौम बैनकू व बैन मिसाकुन और अगर वो हो ऐसे कौम से ऐसे कबीले से कि तुम्हारे और उसके दरमियान उसके कबीले के दरमियान मुआहिदा है फदियत उन मुसलमत तो फिर वही हुक्म आ जाएगा कि दियत भी देनी पड़ेगी हवाले करनी होगी इला अहले ही उसके घर वालों की तरफ उसके वारिसों को व तहरीर रकबत मोमिना और एक मोमिन की गर्दन एक मोमिन जो है कि जो मोमिन गुलाम हो उसका आजाद करना भी होगा। फमल्लम यजिद तो जो ये ना पाए यानी ये जो दो हक हो गए एक है तदियत वो तो मकतूल के जो वरसा है उनका है उसमें तो माफी नहीं हो सकती अलबत्त अल्लाह ने जो रखा हुआ है कि एक मोमिन गुलाम को आजाद किया जाए अगर किसी के अंदर इतनी मकदरत नहीं है तो अल्लाह ने नरमी कर दी अपने हक में फमल्लम यजिद फस्याम शहरैन मुततबैन जिसके पास इतना पैसा नहीं है कि कोई मुसलमान गुलाम को खरीदे और आजाद करे तो वो दो महीने के पे बपे मुतवातिर रोजे रखे तौबतम मिनल्लाह ये अल्लाह की तरफ से उसके जुर्म का कफारा बन जाएगा उसके तौबा के कबूल का जरिया बन जाएगा। वकान अल्लाह अलीमन हकीमा और यकीनन अल्लाह तो अलीम और हकीम है। अब आ रहा कत्ल अमद वमन यक्तुल मोमिनन मुतअम्मिदन और जो कोई कत्ल करेगा किसी मोमिन को जान बूझ कर कत्ल अमद फजजाहु जहन्नम खालिदन फीहा उसका बदला तो जहन्नम है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेगा। वह गजब अल्लाह अलैहि और अल्लाह ताला का गजब उस पर होगा वह लानहु और अल्लाह ने उस पर लानत फरमाई वह अद्दा लहू अज़ाब अज़ीमा और उसके लिए बहुत बड़ा अजाब तैयार किया है। शुरू में आया था कि दो चीजें हैं हुरमत जान हुरमत माल माशरे की बुनियाद इस पर कायम है लिहाजा ये कि एक मुसलमान का कत्ल कर देना भी अल्लाह के यहां कितना बड़ा है। आगे चलकर सूरह मायदा में इससे भी आगे आ गया फकअन्नमा कतलन नासा जमीआ किसी एक इंसान को ना कत्ल कर देना भी ऐसे है जैसे कि पूरी नौ इंसानी को कत्ल कर दिया इसलिए कि तमद्दुन की जड़ काट दी। और इससे अंदाजा कीजिए हमारे यहां कितना कुछ ईमान और इस्लाम है ये जान इंसानी जो है कितनी सस्ती हो चुकी है और कत्ल आमद जिस तरीके से हो रहा है मच्छर की जान और इंसान की जान एक जैसी है। या अब इस आयत को भी आप समझेंगे उसी पस मंजर में कि ये चौमुखी जंग चल रही है हर जगह हो रहा है मामला तो आप उसमें फर्ज कीजिए कि कहीं कोई मुकाबला हुआ आपने समझा कि ये काफिर आ रहा है जब आप उसके करीब आए उसे मारने लगे कत्ल करने लगे उसने कलमा पढ़ दिया मैं तो मुसलमान हूं अब क्या करेंगे उसका हुक्म दिया जा रहा है। या ये नदी नाम तुम फी सबीलिल्लाह अहले ईमान जब तुम अल्लाह की राह में निकलो फतबैनू तो तहकीक कर लिया करो अतकुलू लिमन अल्का इलैकुमुस सलाम और जो शख्स भी तुम्हारे सामने इस्लाम पेश करे या सलाम पेश करे उसको यह मत कहो कि लस्ता मोमिना कि तुम मोमिन नहीं हो तुम्हें क्या मालूम ईमान का ताल्लुक दिल से दुनिया का सारा मामला उसके इस्लाम पर होगा। अगर वह कलमा शहादत पढ़ रहा है और अपने इस्लाम का इजहार कर रहा है यू हैव टू टेक हिम ऑन हिज वर्ड्स। तो यह मामला हो गया था हजरत उसामा के साथ हजरत उसामा का एक जंग में एक काफिर से दूबदू मुकाबला हुआ जब वो काफिर बिल्कुल जेर हो गया कि अब उसको मालूम हुआ कि मेरे लिए बचत का कोई रास्ता नहीं है उन्हें कलमा पढ़ दिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
हजरत उसामा ने वही समझा जो कोई भी शख्स समझता कि इसने जान बचाने के लिए हीला किया है, बहाना किया है, अपनी तलवार नहीं रोकी, कत्ल कर दिया, लेकिन दिल में खलिश रही। फिर आपके खुद उन्होंने कहा या हुजूर तक इतला पहुंची तो हुजूर नाराज हुए, ऐ उसामा क्या करोगे उस दिन, क्या जवाब दोगे जब वो कलमा शहादत तुम्हारे खिलाफ मुद्दई होकर आएगा कि मेरे होते हुए तलवार चली इसकी। जब उन्होंने कहा कि वो तो जान बचाने के लिए उसने किया, हमने फिर हल्ला शकल पकलबा, तो तूने उसका दिल चीर कर क्यों नहीं देख लिया कि उसके अंदर ईमान है कि नहीं है, इस कदर गुस्से का और गजब का अंदाज। वही बात कही जा रही है, या अय्युहल लजीना आमनू इज़ा ज़रबतुम फी सबीलिल्लाह फतबय्यनू वला तक़ूलू लिमन अल्क़ा इलैकुम अस्सलाम लस्ना मुमिना तब्तगून अरदल हयात अद्दुनिया। देखो तुम दुनिया का सामान चाहते हो कि इसके पास कोई माल है हम इसे काफिर करार दें, कत्ल करें, माल गनीमत ले लेंगे। फ़ाइंद अल्लाह मगानिम कसीरा, दिल थोड़ा ना करो, अल्लाह के यहां बड़ी गनीमतें तुम्हारे लिए हैं, तुम्हारे लिए बड़ी बड़ी ममलकतों की गनीमतें आने वाली हैं, इन छोटी छोटी चीजों का और उसके ऊपर इतनी हुदूद अल्लाह जो है उससे आजादी न बरतो। कज़ालिक कुंतुम मिन क़ब्ल, देखो तुम खुद भी तो पहले ऐसे ही थे, आखिर एक दौर तुम पर भी तो गुजरा है, तुम सब भी तो नौ मुस्लिम ही हो, एक वक्त में तो तुम में से हर शख्स काफिर ही था ना, मुशरिक था। कज़ालिक कुंतुम मिन क़ब्ल, तो इतनी समझ लेना अल्लाह ने आपको तौफीक दे दी, अल्लाह ने कलमा शहादत आपको अता कर दिया, रसूल की दावत और तबलीग से जो है बहरामंद होने की तौफीक दे दी, अल्लाह का यह नाम मानो, लेकिन यह कि इस तरीके से लोगों के इस मामले में इतनी सख्त रविश इख्तियार न करो। फमन अल्लाहु अलैकुम, तो अल्लाह ताला ने तुम पर बड़ा एहसान फरमाया है। फतबय्यनू, तो देखो तहकीक कर लिया करो। इन अल्लाह कान बिमा तअमलून खबीरा, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे बाखबर है। لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم। इस आय मुबारका में जिहाद का लफ्ज बमानी किताल है, जो जहां तक जिहाद का ताल्लुक है वो तो मोमिन हर वक्त कर रहा है, दावत और तबलीग भी जिहाद है, अपने नफ्स के खिलाफ भी जिहाद है। अल मुजाहिद मन जाहद नफ्सहु, बल्कि पूछा गया अय्युल जिहाद अफजल या रसूलल्लाह, आपने फरमाया तू जाहिद नफ्सक फी ताअतिल्लाह, अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करो, उसे अल्लाह का मुती बनाओ, ये भी जिहाद है। तो जिहाद के बहुत से गोशे हैं, लेकिन किताल आखिरी मंजिल किताल है, और ये भी उन तीन जोड़ों में से है कि जो एक दूसरे की जगह पर अल्फाज आ जाते हैं, मोमिन और मुस्लिम, नबी और रसूल, जिहाद और किताल। ला यस्तविल काइदून मिनल मोमिनीन, बराबर नहीं है अहले ईमान में से बैठ रहने वाले, यानी जो कि किताल फी सबीलिल्लाह के लिए नहीं निकलते। गैर उली जरर, जबकि उनको कोई उज्र नहीं है, अगर कोई अंधा है और वो नहीं निकल रहा कोई हर्ज नहीं, कोई लंगड़ा है चल नहीं सकता है वो नहीं निकलता कोई हर्ज नहीं, ये बाद में आ जाएगा, लेकिन जिनको कोई ऐसा उज्र नहीं है फिर वो बैठे रहे। और ये भी नोट कर लीजिए कि नफीर आम पहली मरतबा हुई है सिर्फ गजवाए तबूक में सन 9 हिजरी में जाकर, इससे पहले परसुएशन थी, निकलो अल्लाह के राह में, निकलो अल्लाह के राह में, निकलो अल्लाह के राह में, लाजिम हर एक के लिए नहीं था, क़िताल फी सबीलिल्लाह ऑप्शनल था, लिहाजा उसके ऊपर किसी से नकीर भी नहीं होती थी, नहीं गया कोई नहीं गया ठीक है, लेकिन फिर यह कि जो गज़वा तबूक में नहीं गए उनसे एक्सप्लेनेशन कॉल की गई, उनके उनको सजाएं भी दी गई वगैरह वगैरह, तो अब चूंकि ऑप्शनल था लिहाजा वहां पर यह तो नहीं कहा जा सकता था कि अब इनको पकड़ो और इनको सजा दो, लेकिन यह बताया जा रहा है, इसलिए हर दिल मोमिनीन का लफ्ज आया था कि आप पूरी तरह उकसाइए इनको, आबादा कीजिए, लेकिन जाहिर बात है कि यह इसमें अभी ऑप्शन है, लेकिन बराबर नहीं है वो लोग जो बैठ रहे हैं और जिन्हें कोई उज्र नहीं। वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बिअमवालिहिम वअनफुसिहिम, और वो लोग जो अल्लाह की राह में जिहाद के लिए किताल के लिए निकले हैं अपनी जानों और माल के साथ। फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन बिअमवालिहिम वअनफुसिहिम अलल काइदीन दरजा, अल्लाह ने फजीलत दी है मुजाहिदीन को जो अपने माल और जान से जिहाद करने वाले हैं, बैठ रहने वालों पर एक बहुत बड़ा दर्जा, दरजतन ये जो तनकीर आई है बराए तफहीम है, बहुत बड़ा दर्जा। वकुल वाद अल्लाहुल हुस्ना, और चूंकि ये फर्ज नहीं नफीर आम नहीं लिहाजा फरमाया गया सबके लिए अल्लाह की तरफ से अच्छा वादा है, जो नहीं निकला चूंकि अभी वो फर्ज है नहीं लाजिम किया नहीं गया है तो उनके लिए भी अल्लाह ताला की तरफ से, अगर उन्होंने इतनी हिम्मत नहीं की है वो कमतर मकाम पर काने हो गए तो ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से उनके ऊपर कोई गिरफ्त नहीं होगी। وكلا وعد الله الرسل وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما, لیکن فضیلت دی ہے اللہ تعالی نے مجاہدین کو بیٹھ رہنے والوں پر اجر عظیم, درجات منه ومغفرة ورحمة, یہ درجات ہو گئے اللہ کی طرف سے
और उसकी तरफ से मगफरत और रहमत, वकान अल्लाह गफूर रहीमा, और यकीनन अल्लाह ताला गफूर रहीम है। इन्ना लजीन तवफ्फाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम, अब ये आ गए वो लोग कि जो उज्र के बगैर वो हिजरत नहीं कर रहे थे, अपने घरों में बैठे हुए अपनी कौम में या मक्के में। इन्ना लजीन तवफ्फाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम, यकीनन वो लोग के जो वफात देंगे उन्हें फरिश्ते इस हाल में कि वो अपनी जानों पर जुल्म कर रहे थे, यानी हिजरत नहीं की थी उन्होंने, रसूल के हुक्म की इताअत नहीं की थी, आखिर मौत तो आनी है, तो जब फरिश्ते उनकी रूह कब्ज करते हैं, कालू फीमा कुंतुम, तो वो उनसे कहते हैं या कहेंगे, या आप किस हाल में थे, आपने ईमान का दावा किया, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हिजरत का हुक्म दिया, क्या हुआ आपको, क्यों आपने हिजरत नहीं की। कालू कुन्ना मुस्तदाफीन फिल अर्द, तो कहेंगे हमें दबा लिया था लोगों ने, हम मजबूर हो गए थे, क्या करें, हम माजूर थे। कालू अलम तकुन अर्दुल्लाह वासिया, वो फरिश्ते कहेंगे क्या अल्लाह की जमीन वासे नहीं है, वसी नहीं है, खुली नहीं है, कुशादा नहीं है, फतुहाजरूफिया, कि तुम उसमें हिजरत करते। फौलाए का मा वाहुम जहन्नम, तो ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नम है, वह सात मसीरा, और वो बहुत बुरी जगह है ठहरने की। इल्ल मुस्तदाफीन मिन अर्रिजाल, हाँ ऐसे लोग जो वाकईतन जिनको अब चेन्स पहना दी गई हो, जंजीरों में जकड़कर जिनको के घरों में रखा गया, उनका मामला हो रहा कि जिन्हें दबा दिया गया हो। मुस्तदाफीन मिन अर्रिजाल वन्निसा, और औरतें, उनके लिए तन्हा सफर करना, ऐसे भी औरतें थी जिन्हें तन्हा हिजरत की है, लेकिन हर एक के लिए तो नहीं। वल्विल्दान, और बच्चे, ला यस्ततीऊना हीलतन, कि ना उनके पास कोई तदबीर है, वला यहतदूना सबीला, ना वो रास्ता जानते हैं। फौलाएक असल्लाहु अन याफू अन्हुम, तो ये वो लोग हैं कि अल्लाह ताला उनको माफ फरमाएगा, अगर उज्र था, मजबूरी थी, नहीं जा सकते थे, बच्चे हैं, औरतें, उनके लिए कहा गया था कि उनके लिए क़िताल फी सबीलिल्लाह करो, उन्हें जाके छुड़ाओ, लेकिन जो लोग बगैर उज्र के वहां बैठे हुए हैं वो मुनाफिक है, कट्टर, उनसे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं जब तक कि वो हिजरत न करें, बल्कि वह क़िताल के मामले में बिल्कुल कुफार के बराबर है। इल्ल मुस्तदफीन मिन अर्रिजाल वन्निसा वल्विल्दान ला यस्ततीऊना हीलतन वला यहतदूना सबीला फौलाएक असल्लाहु अन याफू अन्हुम वकानल्लाहु अफूवन गफूरा, और अल्लाह ताला बख्शने वाला और माफ फरमाने वाला है। वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाह, और जो कोई हिजरत करेगा अल्लाह की राह में, यजिद फिल अर्द मुरागमन कसीरन वसा, वो जमीन में पाएगा कुशादगी बहुत बड़ी और वसअत। इन अर्जी वासियतुन फैया फाबुदून, सूरह अनकबूत में आप पढ़ेंगे, मेरी जमीन बड़ी कुशादा है, अगर यहां अल्लाह की बंदगी नहीं कर सकते हो तो कहीं और चले जाओ। वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाह यजिद फिल अर्द मुरागमन कसीरन वसा वमन यखरुज मिन बैतिही मुहाजिरन, और इसके साथ साथ ये भी समझ लो, जो शख्स अपने घर से निकल खड़ा हुआ हिजरत के लिए, इलल्लाह व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, दौलत के लिए नहीं, ये हदीस नबवी जो है कि एक शख्स वो है जो हिजरत करता है किसी औरत से निकाह के लिए, एक शख्स वो है जो दौलत के लिए करता है, वो नहीं। फजरत हूं मिला बाहर अहिले, उसकी हिजरत उसमें शुमार होगी, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हिजरत की खुलूस नीयत के साथ, घर से निकल खड़ा हुआ, सुम्मा युद्री खुल मौत, फिर उसे मौत ने आ लिया, वो मां नहीं पहुंच सका मदीना मुनव्वरा, हुजूर के कदमों तक रसाई नहीं हो सकी, ब मुस्तफा बरसा की शरा के दी हम उस इस तक नहीं हो सका, फकद वका अजरहु अलल्लाह, तो उसका अजर अल्लाह के जिम्मे साबित हो गया, यानी वो नियत करके निकल आया खलूस नियत के साथ, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म समझकर वो निकल आया है, दारुल हिजर तक नहीं पहुंच पाया, दरमियानी में कहीं उसकी मौत वाकई हो गई, फकद वका अजरहु अलल्लाह, अल्लाह के जिम्मे उसका अजर जो है वह अल्लाह के जिम्मे साबित है। वकान अल्लाह गफूर रहीमा, और यकीनन अल्लाह ताला गफूर है, बख्शने वाला और रहीम है, रहम फरमाने वाला। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।